नमस्कार, आप देख रहे हैं IBN9 और मैं हूं आपके साथ कल्याणी महाजन। आइए रुक करते हैं अभी की ताज़ा खबरों की ओर। बंगाल की खाड़ी और अरब सागर से मिल रही नमी के कारण इंदौर में कल रात से शुरू हुआ बारिश का सिलसिला आज सुबह भी हल्की बौछारों के साथ जारी रहा। कभी हल्की तो कभी तेज बारिश ने शहर के मौसम में ठंडक लाने के साथ ही शहर वासियों को उमस से थोड़ी राहत पहुंचाई है। वहीं सुबह से ही शहर में हल्की बारिश के कारण लोगों को आवाजाही में परेशानी का सामना करना पड़ा। इंदौर स्थित मौसम केंद्र के जानकारों के मुताबिक इंदौर को बारिश बंगाल की खाड़ी और अरब सागर में बने सिस्टम से मिलती है। वहीं फिलहाल दोनों के स्थान पर सिस्टम एक्टिव हो रहे हैं। वहीं आगामी 2 से 3 दिनों तक ऐसे मौसम की उम्मीद है। वहीं कुछ दिनों बाद शहर में अच्छी बारिश की भी उम्मीद है। वहीं बीती रात हुई बारिश के कारण शहर के अधिकतम और न्यूनतम तापमान में भी गिरावट दर्ज की गई है। अभी वर्तमान मौसम की बात करें तो वर्तमान में जो अधिकतम तापक्रम है वो 30 डिग्री के आसपास बना हुआ और जो न्यूनतम तापक्रम है वो भी अभी 23 और 24 डिग्री के आसपास बना हुआ। और जो विशेषकर एक जो उमस का कारण आ रहा है वो उसकी वजह यह है कि जो मृदा का तापक्रम है वो कम नहीं हो पा रहा, वो है अभी 30 और 29 डिग्री के आसपास बना हुआ। और अब अगर हम अभी कुल बारिश की बात करें अगर इंदौर एग्रीकल्चर कॉलेज के ऑब्जर्वेटरी के हिसाब से, तो इंदौर एग्रीकल्चर ऑब्जर्वेटरी में अभी तक हमने 342 mm बारिश रिकॉर्ड दर्ज की गई है। और अगर हम आने वाले सप्ताह के मौसम की बात करें तो आने वाले सप्ताह में मौसम ऐसा ही बादलों युक्त बना रहेगा और जो अधिकतम तापक्रम है और जो न्यूनतम तापक्रम है दोनों में गिरावट आएगी। और आने वाले सप्ताह में 2-3 दिन हमको मध्यम से अच्छी बारिश प्राप्त होने की संभावना है, लेकिन ऐसी बूंदाबांदी और हल्की बारिश होने की संभावना व्यक्त की जाती है। खबरों का सिलसिला यूं ही लगातार जारी रहेगा IBN9 के साथ। आप देखते रहिए IBN9।